सबसे पहले हम लैपटॉप को स्विच ऑफ करेंगे, बैटरी के लॉक को प्रेस करेंगे, इससे बैटरी ऊपर की तरफ उठ जाएगी। बेस पे 11 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसे हम खोलेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ कीजिए। इन 3 स्क्रूओं की साइज़ छोटी है बाकी के बेस के स्क्रूओं से। अभी हम स्क्रू ड्राइवर को इस लॉक पे डाल के बाहर की तरफ पुश करेंगे। डीवीडी ड्राइव के नीचे 3 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसे हम खोलेंगे। अभी हम पैनल को ओपन करेंगे और हिंज के 2 स्क्रूज हैं वो खोलेंगे। अभी हम कीबोर्ड के ऊपर 5 लॉक हैं, इसे हम अनलॉक करेंगे और कीबोर्ड को निकालेंगे। हमें बस ट्वीज़र को कीबोर्ड के लॉक और कीबोर्ड के बीच में डाल के कीबोर्ड को ऊपर की तरफ उठाना है। कीबोर्ड की केबल को अनलॉक करेंगे, बाहर निकालेंगे। डीवीडी ड्राइव कनेक्टर की केबल को अनलॉक करेंगे, बाहर निकालेंगे। अपर केस पे 5 स्क्रूज दिए हुए हैं, इसे हम खोलेंगे। अभी हम ट्वीज़र को अपर केस और बेस के बीच में डालेंगे और बेस को बाहर की तरफ निकालेंगे। इस मॉडल में मदरबोर्ड अपर केस की तरफ अटैच किया हुआ है, इसलिए बेस बाहर की तरफ निकलेगा। अभी हम बेस को नीचे की तरफ पुश करेंगे दोनों हिंज की साइड से। अब धीरे से बेस को ऊपर की तरफ उठा लेंगे। आप देख सकते हैं सभी पार्ट्स पे मार्क किया हुआ है। अभी हम हार्ड डिस्क कनेक्टर की केबल को अनलॉक करेंगे और निकालेंगे। 4 स्क्रूज दिए हुए हैं हार्ड डिस्क केसिंग के, इसे हम खोलेंगे। धीरे से निकालेंगे। 4 स्क्रूज दिए हुए हैं जो हार्ड डिस्क को होल्ड कर रहे हैं, इसे हम खोल लेंगे। अब ध्यान से हार्ड डिस्क को निकालेंगे। अब ध्यान से कनेक्टर को निकालेंगे हार्ड डिस्क से। अभी हम कनेक्टर को एसएसडी हार्ड डिस्क में अटैच करेंगे। अभी हम केसिंग को लगाएंगे जैसे है। चार स्क्रूज टाइट करेंगे जो एसएसडी को होल्ड करेगी।
अभी हम केसिंग को फिक्स करेंगे। चार स्क्रूज टाइट करेंगे केसिंग के। अब ध्यान से कनेक्टर की केबल को अटैच करेंगे और लॉक करेंगे। बेस को फिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं डीवीडी ड्राइव कनेक्टर की केबल है ये। इस साइड पे डीवीडी कनेक्टर की केबल जाएगी अंदर की तरफ, क्योंकि केबल अपर केस की तरफ से अटैच होगी। आप ट्वीज़र की मदद ले सकते हैं। अभी हम बेस को सभी तरफ से प्रेस करेंगे ताकि प्लास्टिक के लॉक्स अटैच हो जाएं एक दूसरे से। सबसे पहले हिंज के 2 स्क्रूज टाइट करेंगे। अभी हम ये डीवीडी ड्राइव कनेक्टर की केबल को अटैच करेंगे और लॉक करेंगे। ये डीवीडी ड्राइव कनेक्टर की केबल बेस पे कनेक्टर लगा होता है, इसलिए वो इस स्पेस में से बाहर आती है जो आप देख रहे हैं। अभी हम 5 स्क्रूज टाइट करेंगे अपर केस के। अभी हम कीबोर्ड की केबल को कनेक्ट करेंगे और लॉक करेंगे। कीबोर्ड को सबसे पहले नीचे की तरफ से डालना है, फिर ऊपर की तरफ से प्रेस कर देना है। 5 लॉक्स ऑटोमेटिकली अटैच हो जाएंगे। तीन स्क्रूज टाइट करेंगे जो डीवीडी ड्राइव के नीचे हैं। अब बाकी के बेस के स्क्रूज टाइट करेंगे हम। डीवीडी ड्राइव के बैक साइड पे एक स्क्रू दिया हुआ है, उसे हम खोलेंगे, साथ में उसके होल्डर आएगा। कैडी के बैक साइड पे स्क्रू को टाइट कर देंगे, साथ में ही होल्डर होगा।
अब हम हार्ड डिस्क को कैडी में डालेंगे और साटा कनेक्टर की तरफ स्लाइड कर देंगे। 4 स्क्रूज टाइट कर देंगे जो हार्ड डिस्क को होल्ड के रखेगी। ये 4 स्क्रूज अवेलेबल होते हैं कैडी के साथ। अब हम डीवीडी ड्राइव के आगे जो होल दिया होगा उसमें एक पतली सी पिन को डालेंगे। उससे डीवीडी ड्राइव की ट्रे बाहर की तरफ आ जाएगी। अब ध्यान से हम डीवीडी ड्राइव के फ्रंट कवर को निकालेंगे। डीवीडी ड्राइव के कवर को अटैच करेंगे कैडी के आगे की साइड से और उसे प्रेस कर देंगे, वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी हम कैडी को स्लाइड करेंगे लैपटॉप के अंदर और एक स्क्रू टाइट कर देंगे। अभी हम बैटरी को डालेंगे सबसे पहले पीछे की तरफ से और प्रेस कर देंगे, ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा।